अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, पहले तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दें। आज मैं आपको बताने वाला हूं कि कैसे आप कीबोर्ड को फिक्स कर सकते हैं। जो रॉन्ग कैरेक्टर दिखती है, ये देखो हाई लिखा है, मैंने ये ड्राई पढ़ी हुई है। आप इसको किस तरह फिक्स कर सकते हैं। तो पहले आपको जो नीचे दिखाई दे रहा होगा थंब, ये एरो के नीचे वाला, इस पर आप क्लिक करके 2-3 सेकंड बैठेंगे तो एक सेटिंग ओपन हो जाएगी। ये देखिए, ये सेटिंग, यहाँ पर आप सेटिंग पर क्लिक करेंगे। सॉरी, गलती से ये, लेकिन सेटिंग पर क्लिक करना है। सेटिंग पर आप क्लिक करेंगे तो ये देखिए, अभी मैं ये सब जो ओपन हुए हैं ना, ऑटो करेक्शन वगैरह वगैरह, इन सब को ऑफ़ कर दें। सेटिंग पर क्लिक करके इन सब को ऑफ़ कर दें, सबको। तो अब देखते हैं। तो ये मैंने अकबर लिखा, तो देखो ये सही लिखी है, ये गलत नहीं हुआ है। देखो अली, ये भी वैसा ही रहा है। तो दोस्तों, इस तरह आप अपने कीबोर्ड को फिक्स कर सकते हैं। अगर आपका ये एरो के नीचे वाला निशान नहीं है तो आप मुझे कमेंट कर सकते हैं। अपने मोबाइल का जो मॉडल है वो बता दें मुझे, तो मैं आपको बता दूंगा। तो गाइस, अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक ज़रूर करें। तो शुक्रिया दोस्तों।